हाँ दोस्तों, ये मेरे पास एक वीडियोकॉन 24 इंच का एक बोर्ड आया है। इसमें प्रॉब्लम है कि ये स्टैंड बाई नहीं हो रहा है। आप देख सकते हैं मैं इसको स्टैंड बाई कर रहा हूँ, लेकिन ये स्टैंड बाई नहीं हो रहा है। किसी भी तरीके से स्टैंड बाई नहीं हो रहा है। फिर मैंने क्या किया, मैंने इसके जो सारे वोल्टेज है वो चेक किए। वोल्टेज मैंने चेक किए, 5 वोल्ट प्रॉपर, 3.3 वोल्ट प्रॉपर, लेकिन 1.5 वोल्ट इसमें नहीं आ रहे हैं। तो यानी कि इसमें 1.5 वोल्ट की कमी है। मैं भी देख सकता हूँ, मुझे से बात करते हैं। अभी एक मिनट देख सकता हूँ। अब मैंने ये देख सकते हो, मैंने 1.5 वोल्ट का एक सर्किट लगाया है ये। उसके बाद हम ऑन करते हैं इसको, ये स्टैंड बाई हो गया है। ऑफ हो रहा है और ये स्टैंड बाई हो रहा है।